हेलो दोस्तों, मेरा नाम हिमांशु और मैं आज आपके लिए रिवर आईक्यू गेम की सेकंड चैप्टर की सॉलो वीडियो लेकर आया हूं। जैसा कि आपको फर्स्ट चैप्टर खेलकर मालूम चल ही गया होगा कि ये गेम कितना इंटरेस्टिंग एंड चैलेंजिंग है। और हाँ, जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आने वाले कुछ समय में इस चैनल पर हिंदी व्याकरण की वीडियोस अपलोड होंगी, जो कि आपके लिए और आपके बच्चों के लिए काफ़ी नॉलेजेबल होने वाली हैं। आई होप इस वीडियो को भी आप उसी तरह से प्यार करेंगे जैसे कि आपने पहले वाली वीडियो को किया। सो थैंक यू हमारी वीडियो देखने के लिए और हमें पसंद करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके लिए जय हिंद, जय भारत।